दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में हमारा सामना जिस चीज़ से हुआ है वो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्या था। प्लीज़ आप लोग वीडियो को देखें और मुझे कमेंट में बताएं कि यह क्या चीज़ है जो ये पीछे से जा रही है। और उस टाइम पे तो हमें समझ में नहीं आया, पर जब वीडियो एडिट हो रही थी तब मैंने देखा, तब हमें सिर्फ चलने की आवाज़ आई थी पीछे से। तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फायर एंड पॉट पे। और फिर से आ गया हूँ मैं नई लोकेशन पे कैंपिंग करने। तो इस बार मैं हूँ और मेरे साथ है राहुल। और ये लोकेशन थोड़ा अलग है पिछली वाली वीडियो से, क्योंकि यहाँ पे लोग बोलते हैं ये लोकेशन थोड़ा सा हॉन्टेड है, तो यहाँ ज़्यादातर कोई आता नहीं है। तो मैंने सोचा फिर यहीं आके एक बार चेक करता हूँ कि क्या सीन है, सही में हॉन्टेड है या लोग ऐसे ही बात करते हैं। तो अपना सारा सेटअप ला रखा हूँ मैं, और आग वाग जल लिया, थोड़ा चूल्हा लगा दिया, लकड़ियाँ थोड़ी सी जमा हो चुकी हैं और अभी राहुल आग जला रहा है उसमें। तो मैं थोड़ा टेंट लगाता हूँ सबसे पहले और फिर करते हैं आगे की तैयारी। वैसे थोड़ा रात होने वाली है और बारिश भी हो रही है हल्की हल्की, तो प्रॉब्लम तो होगी यहाँ पे थोड़ा सा, पर झेल लेंगे। तो अभी सबसे पहले यहाँ पे टेंट लगाता हूँ और सामने पे आग जली रहेगी। पीछे से थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी क्योंकि यहाँ पे जानवर वगैरह भी रहते हैं, भालू रहता है, तेंदुआ रहते हैं, क्योंकि तेंदुआ कई बार लोगों ने यहाँ नीचे देखा है। और भालू की साइड तो यह है, ऊपर बर्फ़ गिर रखी है, तो जानवर सारे नीचे नीचे को आ जाते हैं इस टाइम पे। तो हो सकता है चांस बने कोई जानवर दिख जाए। जानवर ही दिखना चाहिए, जो हॉन्टेड वाली बात है वो नहीं हो तो बढ़िया है। तो चलो लगाता हूँ मैं टेंट। खुल ही जाता है। और दोस्तों यहाँ पे ये टेंट लगाने के लिए थोड़ा उतनी सही जगह नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा स्लाइड है, तो इसमें रात को सोते टाइम नीचे नीचे लुढ़कते आ जाएंगे अंदर ही अंदर। ये यहाँ पे हमें ज़्यादा कहीं जगह मिली नहीं सीधी, तो यहीं पे था जितना भी था, ये थोड़ा सा सीधा एरिया। इसके अंदर है। चलो इसको इस तरफ चले, लगा उसके अंदर लगा।
यार तो दोस्तों कैंप तो लग चुका है और अब आग जलाते हैं, फिर खाने की तैयारी करेंगे। और खाने में आज बनाऊंगा मैं चिकन सूप और थोड़ा सा मैगी, क्योंकि चिकन सूप आज ठंड है तो बढ़िया गर्मी देगा। तो पहले आग जला लेते हैं। एक बार तो दोस्तों यहाँ पे बन रहा है सूप और इसके बाद मैगी बनाते हैं। बस देखते हैं क्या होता है यहाँ आज रात को। लाइट हमने पूरी ला रखी है, तो कोई भी अगर जानवर आ गया या कुछ भी आ गया तो आराम से दिख जाएगा। और ये मैं गैस भी लाया था अपने साथ और आग भी जला रहे हैं हम, ताकि वैसे बारिश हो रही तो आज ढंग से आग जल नहीं रही, बहुत प्रॉब्लम आ रही है आग जलाने में। से डालते इसका सॉल्ट होता है। तो गाइस ये अभी मैगी बन चुकी है और सूप भी रेडी है। कुछ हिल रहा है पीछे, क्या है? कुछ तो है। फिर और कुछ होगा उधर, जानवर उधर। चेक करें? नहीं नहीं, रहने दो, से ध्यान मत दे, यहाँ वैसे भी जगह ठीक नहीं है। चुपचाप खाते हैं फिर देखते हैं आगे। तो गाइस ये मैगी बन चुकी है और सूप भी रेडी है। तो आग को बुझाना पड़ा हमें, क्योंकि उसमें लकड़ियाँ गीली थी, तो उसकी वजह से हमें आग जलाने में बहुत दिक्कत आ रही थी। तो हमने सोचा इसको बंद ही कर देते, तो पूरा धुआं धुआं हो रहा था मुंह पे, बस सही नहीं लगता। तो अभी हम खाना वाना खाते हैं और फिर देखते हैं आगे की तैयारी क्या होती है। अब बिस्तर भी लगाना है, अभी 2 स्लीपिंग बैग है हमारे पास और 2 मैट, तो हो जाएगा आज रात के लिए। बस बारिश ना आए रात को, क्योंकि बारिश आएगी तो ठंड बढ़ जाएगी। तो चलो शुरू करते हैं खाने की तैयारी। चलो भाई बंद कर। तो गाइस ये सूप बन चुका है अभी। दोस्तों यहाँ पीछे से कोई चलने की आवाज़ आ रही और ये मैं बहुत देर से सुन रहा हूँ,
और पता नहीं कहीं दूर से कुछ चिल्लाने की आवाज़ आ रही, बहुत दूर से, ऐसा लग रहा है कहीं बहुत दूर कुछ चिल्ला रहा है। बारिश भी शुरू हो गई, तो हम क्या करते हैं, हम फटाफट खाना खाते हैं, फिर उसके बाद जैसे अंदर चले जाएं तब कुछ भी होगा, फ़र्क नहीं पड़ता। पर बाहर पे रहेंगे तो शायद आपको भी आवाज़ आ रही है कैमरे में। कुछ तो है इस जगह। कुछ तो है। मेरी डर से हालत ख़राब हो रही है अभी, क्योंकि ऐसा मैंने कितनी कितनी कैंपिंग कर दी मैंने, पर ऐसा मुझे एक भी कैंपिंग में ऐसा महसूस नहीं हुआ जैसे यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे लोगों ने पहले ही बता दिया था कि थोड़ा सा सही जगह नहीं है, तो हम फटाफट खाना खाते हैं। चलो भाई आ जाओ। तो गाइस आपको भी सुनाई देगा बीच में ये आवाज़, कैमरा इतनी तेज़ आवाज़ तो पकड़ ही लेगा आराम से। तो डर तो लग रही है यहाँ पे, पर कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास हथियार हैं। गजब। दोबारा। ऐसा लग रही है आवाज़ धीरे धीरे नज़दीक आ रही, तो जो भी होगा आज लगता है इससे सामना होकर ही रहेगा आज। खैर अभी तक हमें कुछ दिखा नहीं, बस आवाज़ें आए, कुछ दिखे भी ना बस। तो अभी हमें फटाफट ही ख़त्म करते हैं, उसके बाद टेंट के अंदर चले जाएंगे, फिर कुछ भी होगा फ़र्क नहीं पड़ता। तो आपसे मिलता हूँ मैं कल सुबह। धन्यवाद।